उर्दू प्रीफिक्सेस पार्ट 47 यानी 47वां भाग लेकर आ गया हूँ मैं साबिक़े या उपसर्ग का। आज का पहला शब्द है खुद फरोश। खुद फरोश का मतलब अपने आप को ही बेचने वाला। ये तो इसका शाब्दिक अर्थ है, सीधा सीधा अर्थ है। असल में इसके अनेक अर्थ हैं। एक अर्थ ये भी है कि जो इंसान पैसे या किसी पोस्ट के लालच में अपने मुल्क से या अपने मालिक से विश्वासघात करे, खुद फरोश कहलाता है वो। और इसके बाद खुद फरोशी यानी अपने आप को दूसरों के हाथ बेच देना, गद्दारी करना, आत्म विक्रय, खुद फरोशी। फिर खुद फिगन। खुद फिगन का मतलब घोड़े का अच्छा सवार यानी अच्छा घुड़सवार, घोड़े की सवारी अच्छी तरह से करने वाला, खुद फिगन। फिर खुद बखुद। खुद बखुद का मतलब है अपने आप, स्वतः, स्वयं। फिर खुद बदौलत। खुद बदौलत का मतलब है श्रीमान, जनाब, मोहतरम, हुजूर, महोदय वगैरह। और दूसरा सिंपल अर्थ है खुद, स्वयं। इसके बाद खुद बीन या खुदबीं। खुदबीं या खुदबीन का मतलब है अपने आप को सब कुछ समझने वाला, घमंडी, दम्भी, मगरूर, अभिमानी, आत्मदर्शी, खुदबीं या खुदबीन। फिर खुदबीनी। खुदबीनी का मतलब है गुरूर, अहंकार, दंभ, अभिमान, आत्मदर्शन, अपने आप को सब कुछ समझना, खुदबीनी। इसके बाद खुद मतलब। खुद मतलब का वही अर्थ है जो खुद गरज का है यानी स्वार्थी। और फिर खुद मतलबी। खुद मतलबी का वही अर्थ है जो खुद गरजी का है यानी स्वार्थ, सेल्फिशनेस। इसके बाद खुद मुख्तार। खुद मुख्तार का मतलब अपनी मर्ज़ी का मालिक यानी स्वाधीन, आज़ाद, स्वच्छंद, स्वतंत्र, निरंकुश, मनमानी करने वाला, स्वेच्छाचारी वगैरह। इसके बाद खुद मुख्तारी। खुद मुख्तारी का मतलब है स्वाधीनता, स्वतंत्रता, निरंकुशता, स्वेच्छाचारिता, आज़ादी वगैरह। इसके बाद है खुद रफ्ता। लिखते हैं खुद रफ्ता, बोलते हैं खुद रफ्ता। इसका मतलब बेसुध, निश्चेष्ट, बेहोश, संज्ञाहीन, जो अपने आप में न हो, जिसको अपनी सुध बुध न हो, खुद रफ्ता कहलाता है। और फिर खुद रफ्तगी। खुद रफ्तगी का मतलब है अपने आप में न होना, निश्चेष्टता, बेसुधी, बेखुदी, संज्ञाहीनता। इसके बाद खुद राई। खुद राई का मतलब है अपनी ही राय पर चलना, दूसरे से मशवरा न लेना, किसी की सलाह न मानना, किसी से परामर्श न करना, स्वेच्छाचार, स्वच्छंदता, खुद राई। फिर खुद राय। खुद राय का मतलब वो इंसान जो अपने ही विचारों पर चले, किसी की बात ना माने, स्वेच्छाचारी हो, स्वच्छंद हो, सिर्फ अपनी चलाता हो, जो मन में आए वो करता हो, खुद राय। इसके बाद खुद रुस्तह। लिखते हैं खुद रुस्तह, बोलते हैं खुद रुस्ता। इसका मतलब है वो पौधा जो अपने आप उग गया हो, वो प्लांट जो खुद ही पैदा हो गया हो, जिसको बोया न गया हो, खुद रुस्तह या खुद रुस्ता। और खुद रो भी एक शब्द है, उसका भी यही अर्थ है, यानी कि वो पौधा जो अपने आप उग गया, जो अपने आप पैदा हो गया, जिसके लिए कोई बीज वगैरह नहीं डाला गया था, खुद रो भी कहलाता है। फिर खुद शनास। खुद शनास का मतलब अपनी जगह पहचानने वाला, अपना भारीपन या अपना हल्कापन पहचानने वाला, खुद शनास, खुद को पहचानने वाला, जिसको खुद की पहचान हो, अपने बारे में जो जानता हो, जिसको खुद का ज्ञान हो गया हो, निज ज्ञानी। फिर खुद शनासी। खुद शनासी का मतलब है निज ज्ञान, अपने आप को पहचानने का भाव, अपना हल्कापन, भारीपन पहचान कर वैसी ही बातें करना, खुद शनासी कहलाता है। तो दोस्तों, आज आपने खुद से शुरू होने वाले कुछ और शब्द जान लिए। शब्द और भी हैं जो खुद से शुरू होते हैं। ऐसे ही कुछ और शब्द अगली मुलाकात में लेकर आऊँगा। मैं मोइन शम्सी हूँ। ये चैनल है अल्फाज आवाज़ अंदाज। हमारे वीडियोज़ को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नहीं किया है तो। सलाम हिंदुस्तान।